अस्सलाम वालेकुम, दिस इज साथ फ्रॉम प्लान डिटेलिंग एंड मॉडिफिकेशन। टोयोटा ग्रैंडी आई है हमारे पास। बहुत से लोगों का क्वेश्चन था कि भाई नई गाड़ी को जो सा वो क्यों डिटेल करते हैं आप कोटिंग से पहले। तो उसका सर आंसर ये है कि जो भी नई गाड़ी होती है वो आपको तो नहीं मिलती है, बट डीलरशिप पे खड़े हुए उसको काफ़ी देर हुई होती है, या जो सा उसको डिलीवरी में काफ़ी देर हो जाती है, जिसकी वजह से इस पर ऑक्सीडेशन काफ़ी ज़्यादा रहती है। स्वेल्स आप देख सकते हैं कि स्वेल्स भी इसके ऊपर काफ़ी हैं, ऑक्सीडेशन काफ़ी है, कलर के अंदर पेलनेस इंतहा की है। कंप्लीट डिटेलिंग होगी इसकी एक्सटीरियर की, इस पर हम सिरामिक कोट करेंगे प्रोफेशनल सीरीज़ का। रिजल्ट आप देख सकते हैं। पहले इसकी क्या कंडीशन थी, पेलनेस बिल्कुल ख़त्म हो गई है, ऑक्सीडेशन बिल्कुल ख़त्म हो गई है। एक्सटीरियर का ग्लॉस, इसकी शाइन, इसकी रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं। कंप्लीट एक्सटीरियर को हमने इसका डिटेल किया है। डिटेलिंग के बाद इसमें हमने सिरामिक कोट किया है प्रोफेशनल सीरीज़ का डुअल लेयर में। इस टाइम जो सा इन्फ्रारेड हीटर्स के साथ इसको हम क्योर कर रहे हैं। जितनी भी प्रोफेशनल कोटिंग्स होती हैं उनको इन्फ्रारेड हीटर्स के साथ क्योर करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि उनकी थिकनेस जो है वो 3 माइक्रोन प्लस होती है, जिसकी वजह से मैनुअली उनको बहुत मुश्किल हो जाता है, बल्कि होती ही नहीं है। आपके इन्फ्रारेड हीटर्स मस्ट होते हैं उनकी क्योरिंग के लिए। तो अगर आप भी अपनी गाड़ी की डिटेलिंग, मॉडिफिकेशन, रैपिंग या कोई भी सर्विस हासिल करना चाहते हैं तो मैं कॉल करके अपनी अपॉइंटमेंट बुक करवाएं हमारे सेंटर पर।